हेलो जी, नमस्कार। आपके अपने चैनल पहाड़ी ब्लॉग में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसे कि आपको थंबनेल और टाइटल आपने पढ़ लिया होगा कि मैं आज काय के बारे में बता रही हूँ। तो मैं आज आयुर्वेदिक जो अपने घरेलू उपचार उसके बारे में बता रही हूँ। आयुर्वेदिक की महिमा समझो, पूर्वज और वेदों ने इसको माना है। आयुर्वेद की महिमा समझो, पूर्वजों और वेदों ने इसको माना है। प्रकृति की ओर लौटकर फिर से आयुर्वेद को अपनाना है। प्रकृति की ओर लौटकर फिर आयुर्वेद को अपनाना है। तो ये जो आप देख रहे हो ना, ये है जी कक्कड़ सिंगी। हमारे यहाँ ककड़ों का पेड़ बोलते हैं ना, उसके ऊपर ये फल लगे होते हैं। और ये ना इतने आयुर्वेदिक फल है कि इस अगर हम खांसी के लिए ना इसको चूल्हे में भूनने तो बहुत ही अच्छा है। मगर अगर किसी के चूल्हा नहीं है तो ऐसे भी इसको भून कर ना शहद के साथ खाएं तो हमारी खांसी, काली खांसी और जो खराश गले में होती है वो चली जाती है। तो ये देख रहे हो ना आप, इसके देखो सांप की तरह इसके फल है और वो आजकल ये फल लगे हुए होते हैं। तो अगर हमारे कहीं आसपास, कई बार हमारे को ना बहुत सी बातों का पता होता है मगर हम भूल जाते हैं। तो हमारे कहीं भी आसपास अगर ऐसी आपको मिले तो आप वैसे पंसारी की दुकान में मिल जाती है। तो और दूसरा है जी, ये आप देख रहे हो ना, ये है अमरूद। अमरूद के पत्ते, अगर अमरूद के पत्ते का काढ़ा हम बनाएं और पी लें तो इससे भी हमारी खांसी और गले में जो दर्द है ना और गले में छोटे मोटे टॉन्सिल हो जाते हैं ना, वो भी ठीक हो जाते हैं। और अगर हमारे अमरूद है घर में, अगर घर में नहीं है तो ऐसे भी थोड़ा बिल्कुल पक्का नहीं, कच्चा अमरूद ना ला के इसको भी हम भून के शहद लगा के खाएं और काली मिर्च, तो इससे भी हमारी खांसी के लिए बहुत ज़्यादा आराम होता है। और ये रहा है काढ़ा, जो अमरूद के पत्ते का काढ़ा हम बना के पिए तो ये बहुत सी बीमारी है और खांसी, नज़ला, जुखाम के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये देखो हमारे घर के आसपास होते हैं। और ये आप देख रहे हो तो ये है जी वनक्षा के फूल। तो ये देखो, आप ज़रूर बताना है कि क्या आपने देखे। और हम तो बचपन में ना इनको बहुत ज़्यादा लाया करते थे और बच्चे ना इनको बेच के पैसे इकट्ठे करते थे। तो बड़े खुश होते थे कि देखो ये फूल ना लगे रहते हैं। और इसकी भी पत्ती और इसके फूलों का काढ़ा बनाए तो ये भी एक खांसी और मतलब कफ के लिए जो कफ नहीं निकलता ना, कईयों को बंद हो जाता है या मतलब छाती जमी होती है, तो उसके लिए अगर नमक डाल के इसका काढ़ा बनाए तो ये भी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये देखो, इसको हम यहाँ बनक्सा बोलते हैं और आप ज़रूर बताना कि आप क्या बोलते हो। ये देखो आजकल ये भी मतलब फूल लगे हुए, इसको बनक्स के फूल बोलते हैं। और इसका पत्ते भी और इसकी फूल और डंडी, इसका काढ़ा बना के पीते हैं तो खांसी के लिए बहुत आराम देती है। तो ये देखो, ये है बनक्से के फूल। तो हम बचपन में ना इनको जंगल में जा के ना और लाते थे, तो सुनते थे हम अपने बुज़ुर्गों से कि ये खांसी के काम आता है। मगर अब हमें पता चला कि असल में हम प्रकृति के साथ हमारे को जुड़े रहना चाहिए और वरना बहुत सी बीमारियां हमारे को घेर लेगी। तो ये है बनक्से के फूल। और बताना आप कि आपके इसको क्या बोलते हैं। और आजकल ये बहुत बसंत फूल और पीले पीले फूल होते हैं ना, ये और बनक्सा दोनों फूले हुए। और अब मैं आपको बताऊं, ये आप देख रहे हो ना, ये अंजीर है। और बोलते हैं ना, साल में एक बार इन अंजीरों की सब्ज़ी ज़रूर खानी चाहिए। इससे पूरे साल अगर खा लेना तो खुजली नहीं होती, खारिश और मतलब ये देखो अभी इतने छोटे छोटे ना, तो
इनकी सब्ज़ी बनती है। निकाल निकाल के अगर हम इनकी सब्ज़ी बनाएं और खाएं, आजकल लगे हुए हैं तो, वरना ये बहुत बड़े हो जाएंगे तब इनकी सब्ज़ी नहीं बनती। तो ये देखो इसका पेड़ है और ये है जी इसका लगे हुए छोटे छोटे फल, और इनको निकाल निकाल के ना इसे, ये देखो, तो ये तोड़ के इनके फल जो छोटे छोटे लगे हैं ना, ये देखो, तो इनकी सब्ज़ी अगर हम साल में ज़्यादा नहीं तो एक बार हमारे को ज़रूर बना के खा लेना चाहिए। तो मेरी आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लगी होगी तो ज़रूर सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना। मस्त रहो, स्वस्थ रहो, व्यस्त रहो।